हेलो फ्रेंड्स, तो बहुत बहुत स्वागत है हमारा यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज हम बताएंगे एम सॉल्वेंट सिरप के बारे में। ये जो एम सॉल्वेंट सिरप है किस काम में यूज़ होती है और इसका इस्तेमाल कैसे करते हैं, इसका प्राइस क्या है, इसका कौन सा कंपनी इसको बनाते हैं, इन सारी जवाब आपको इस वीडियो में आसानी से मिल जाएगा। सबसे पहले आप हमारे चैनल पर नहीं आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, और सब्सक्राइब करने के बाद आप बेल को आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिए, ताकि आने वाले जब मेरा वीडियो अपलोड करूँगा तो आपसे नोटिफिकेशन में मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो एम सॉल्वेंट सिरप है इसका कंपनी ने इसको बनाते हैं और इसका जो प्राइस है 84 रुपीज़। तो फ्रेंड्स, चलिए इसका एक बार कंटेंट देखते हैं। एम्ब्रो एक्सेल हाइड्रोक्लोराइड 15 mg, कार्बोटालिन सल्फेट 1.25 mg एंड गाइफेंसिन 50 mg। तो फ्रेंड्स, इसका ये कंटेंट है। तो ये कफ सिरप है फ्रेंड्स। आपका खांसी है, खांसी रुक नहीं रहा है, बहुत खांसी हो रहा है, खांसी के साथ बलगम निकल रहा है, रिस्पिरेटरी में इन्फेक्शन हो गया है, तो इन सारी प्रॉब्लम आपको इसके यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आपका खांसी ज़्यादा होने के कारण आपका छाती में दर्द होने लगता है, सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, खांसी बाहर निकल रहा है लेकिन खांसी कम नहीं रहा है, तो इन सारी प्रॉब्लम में आपको यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स। लेमन एंड ऑरेंज फ्लेवर में आती है फ्रेंड्स। इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा है। तो ये जो सिरप है फ्रेंड्स, इसको 2 चम्मच करके दिन में 3 टाइम ले सकती है, और बच्चे लोगों के लिए फ्रेंड्स इसको 1 चम्मच करके दिन में 2 टाइम दे सकती है। तो फ्रेंड्स, ये जो एम सॉल्वेंट सिरप है शुगर फ्री कफ सिरप है, डायबिटिक पेशेंट भी यूज़ कर सकती है। तो ये जो एम सॉल्वेंट सिरप है फ्रेंड्स, इसको ज़्यादा पीने से आपका नींद आ सकती है, और भारी मशीन को ना चलाया और ड्राइव भी मत कीजिए। तो फ्रेंड्स, ऐसे मेडिसिन रिलेटेड वीडियो हमारे चैनल पे रेगुलर अपडेट मिलता रहेगा। तो फ्रेंड्स, आप हमारे चैनल पे नहीं आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। तो मिलती है अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।